हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सब लोग अच्छे होंगे, आशा करता हूँ ऐसा। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आरआरसी एनआर नॉर्थन रेलवे की जीडीसी की एग्ज़ाम्स चल रही है, जिसका थोड़ा सा हम बेसिक बता देते हैं आपको कि जिसमें रेलवे जो कर्मचारी हैं ग्रुप सी और डी के, वो कर्मचारियों को आगे ग्रुप बी के लिए और ग्रुप बी में जाने के लिए जो एग्ज़ाम्स होती है, जिससे जैसे कि ग्रुप डी वाले हैं उनको स्टेशन मास्टर और लोको पायलट, गुड्स गार्ड, जूनियर क्लार्क, सीनियर क्लार्क, जेई वे, ये आदि कुछ बनने के लिए एक एग्ज़ाम्स देनी होती है। उस एग्ज़ाम को कहते हैं जीडीसी एग्जामिनेशन। दोस्तों, उस एग्ज़ाम के थ्रू आपको आगे सेलेक्ट होते हैं बंदे। तो दोस्तों, उसी का रिजल्ट आपको पता है अभी आ चुका है दोस्तों, और उसका बहुत बड़ा अपडेट निकल गया है। जिन जिन भाइयों ने नॉर्दर्न रेलवे का एग्ज़ाम दिया है जीडीसी का, उनके लिए बहुत ही बड़ा रिजल्ट निकल के आया है दोस्तों। ये एक सी एन नंबर 1/2019 और 1/2020 का रिजल्ट है दोस्तों। जैसे कि आपको पता है, स्टेशन मास्टर और एएलपी के लिए साइको टेस्ट होता है, जिसे इंग्लिश में एप्टीट्यूड टेस्ट बोलते हैं। तो दोस्तों, उसका अपडेट आ चुका है। और सीनियर क्लर्क और जूनियर क्लर्क के लिए टाइपिंग टेस्ट होता है। कौन सा टेस्ट होता है दोस्तों? टाइपिंग टेस्ट होता है। जैसे कि आपको पता है, फर्स्ट एग्जामिनेशन हुआ था, उसके बाद अब साइको टेस्ट होगा एएलपी और स्टेशन मास्टर के लिए, और सीनियर क्लर्क और जूनियर क्लर्क के लिए टाइपिंग टेस्ट होगा। इसी प्रकार आपको दोस्तों इस वीडियो में बताया जाएगा कि साइको और टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड जारी कब किए गए और कितने दिनों में आपकी एग्ज़ाम्स होने वाली है, साइको और टाइपिंग टेस्ट। एसएम यानी स्टेशन मास्टर और एएलपी साइको टेस्ट सिलेबस क्या रहेगा, और दोस्तों कितने कैंडिडेट पास हुए हैं इसमें, सबके इसमें आपको हम इस वीडियो में बताएंगे। साइको क्या होती है, टाइपिंग टेस्ट क्या होती है, एग्ज़ाम डेट कब रहेगी, ये इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। साइको और टाइपिंग टेस्ट की एग्ज़ाम कब है। तो दोस्तों, आपको वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए आगे चलते हैं और आपको बताते हैं कि साइको, एएलपी का साइको, और स्टेशन मास्टर का साइको, और जूनियर क्लर्क और सीनियर क्लर्क की टाइपिंग टेस्ट कब होगी। तो दोस्तों, वीडियो को आगे देखते रहें। हाँ, तो मेरे प्यारे दोस्तों, जैसे कि आपको ये पेज खुल गया है, ये आपको गूगल पे RRC NR लिख के भी आप इसको सर्च कर सकते हो, और दोस्तों इसको पेज को खोल सकते हो। ये जो कि ये एग्ज़ाम्स हो रही है वो पूरे नॉर्थन रेलवे की है। नॉर्थन रेलवे में दिल्ली डिवीज़न, फिरोजपुर डिवीज़न, लखनऊ डिवीज़न, मुरादाबाद डिवीज़न और अम्बाला डिवीज़न, ये इतने डिवीज़न आते हैं दोस्तों। और जो लेटर निकला है वो 30/9 को निकला था दोस्तों। इस प्रकार से आप ये देख रहे हो, रेलवे भर्ती प्रकोष्ठ, नॉर्थन रेलवे, लाजपत नगर। तो दोस्तों, इसमें आपको जो वैकेंसी हैं वो उसके बारे में हम बता देते हैं, कौन कौन सी वैकेंसी है दोस्तों। हाँ दोस्तों, ये देखिए, कंप्यूटर बेस्ड साइको टेस्ट, पोस्ट ऑफ स्टेशन मास्टर, असिस्टेंट लोको पायलट एंड कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट। यानी आपका जो साइको होगा वो कंप्यूटर बेस पे होगा, मतलब कंप्यूटर से आपका साइको होगा, ऑनलाइन साइको होगा। और दोस्तों, उसी प्रकार से कंप्यूटर बेस से टाइपिंग सिल्क टेस्ट फॉर द पोस्ट सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और क्लर्क कम टाइपिस्ट अंडर जीडीसी, जिस कोटा अगेंस्ट नोटिफिकेशन नंबर 1/2019 जीडीसी। ये जीडीसी कोटा की वैकेंसी थी, जिसका आपको अभी बहुत बड़ा अपडेट निकल गया है। इसका साइको टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट फिक्स हो गया है दोस्तों। दिस ऑफिस लेटर नंबर, ये ऑफिस से जो लेटर हुआ था, इसका जो एग्ज़ाम हुई थी 23 जुलाई और 24 जुलाई को हुई थी दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इसमें कौन कौन सी पोस्ट थी? स्टेशन मास्टर, असिस्टेंट लोको पायलट, सीनियर क्लर्क, टाइप और जूनियर क्लर्क। जीडीसी कोटा जो है, रिजल्ट डिक्लेयर्ड हुआ था वो 7 सितंबर को हुआ था दोस्तों। अभी कंप्यूटर बेस्ड साइको टेस्ट स्टेशन मास्टर और असिस्टेंट लोको पायलट के लिए, और कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट सीनियर क्लर्क और जूनियर क्लर्क के लिए होगा। ये जो 7 अक्टूबर इसकी एग्ज़ाम डेट रहेगी, 7 अक्टूबर रहेगी दोस्तों 2021, यानी कि जो आने वाला 7 अक्टूबर है, इसी को आपको साइको टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा दोस्तों। इसके एडमिट कार्ड भी जारी हो चुके हैं, आप RRC NR लिख के इसके एडमिट कार्ड निकाल सकते हो दोस्तों। कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग
सिल्क टेस्ट फॉर डिटेल शो बिलो, यानी कि इसकी आपको डिटेल से बताते हैं कि कौन से स्टेशन मास्टर का साइको कब होगा और एएलपी का कब होगा और सीनियर का क्या होगा। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपको बताते हैं डेट। इसका जो साइको साइको है एएलपी और स्टेशन मास्टर का, उसका डेट रहेगा 7 अक्टूबर को और टाइपिंग टेस्ट का भी 7 अक्टूबर ही रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों जैसा कि बताते हैं शिफ्ट फर्स्ट में स्टेशन मास्टर का होगा और कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगी साइको, और इसकी आपको जो समय दिया गया है सुबह 7:30 से दिया गया है दोस्तों। आपको इसके लिए 7 बजे एग्ज़ाम सेंटर पे पहुंच जाना है। आपका एडमिट कार्ड निकाल के एग्ज़ाम सेंटर देख सकते हो। इसमें टोटल बंदे हैं स्टेशन मास्टर के लिए, वो हैं 1144 बंदे। कितने बंदे पास किए गए हैं दोस्तों, कितने उम्मीदवार पास किए गए हैं? 1144। उसी प्रकार से सेकंड शिफ्ट में आपको 7 तारीख को ही एएलपी का साइको होगा, वो भी कंप्यूटर बेस्ड होगी साइको। उसका आपको टाइम दिया गया है 11 AM। कितना दिया गया है दोस्तों? 11 बजे, यानी आपको 11 बजे की जगह 10:30 बजे तक आपको सेंटर पे पहुंचना है। और इसके लिए आपको जो टोटल बंदे पास किए गए हैं वो है 417। कुल कितने बंदे पास किए हैं? कुल 417 बंदे आपके साइको देंगे। इसी प्रकार से थर्ड पारी में 7 तारीख को ही थर्ड पारी में सीनियर क्लर्क सीएम टाइपिस्ट, यानी सीनियर क्लर्क के लिए कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट होगा, जो कि जिसका आपको टाइमिंग दिया जाएगा 2:30 बजे से, यानी 2:30 बजे से दिया जाएगा आपको 2:30 का। तो आपको इसके लिए भी जल्दी पहुंच जाना है 1 घंटे पहले। टोटल बंदे पास किए हैं इसके लिए 680 बंदे इस टाइपिंग टेस्ट के लिए बैठेंगे दोस्तों। उसी प्रकार से क्लर्क फोर्थ मतलब क्या कहते हैं कि फोर्थ जो पारी होगी उसमें क्लर्क सीएम टाइपिंग टेस्ट, क्लर्क कम टाइपिंग टेस्ट होगा। ये भी एग्ज़ाम कंप्यूटर बेस्ड होगी और इसका जो टाइमिंग रहेगा आपका 4 बजे से शुरू होगा। और दोस्तों इसके लिए टोटल बंदे बैठेंगे 80 बंदे, इसके लिए 80 उम्मीदवार इसके लिए बैठेंगे दोस्तों। तो इस प्रकार से दोस्तों आपको हमने बताया कि आरआरसी एनआर का रिजल्ट आ गया है और कंप्यूटर बेस्ड साइको टेस्ट एंड टाइपिंग टेस्ट लेने के लिए डेट दे दी गई है दोस्तों। एडमिट कार्ड जारी हो गए हैं, आप आरआरसी एनआर लिख के गूगल से निकाल सकते हो। और दोस्तों हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे कि एएलपी और एसएम स्टेशन मास्टर की साइको, जो कि साइको टेस्ट होगा, साइको टेस्ट होने वाला है, उसमें क्या सिलेबस आ रहा है और किस आधार पे आपकी साइको ली जाएगी, ये अगली वीडियो में बताएंगे आपको। उसी प्रकार से टाइपिंग आपकी इंग्लिश हिंदी में क्या स्पीड रहेगी और कितनी आपको मिस्टेक माप रहेगी, कितनी गलतियां आपकी छूट रहेगी इसमें, ये हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टाटा। और दोस्तों आपको अगर हमारी ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी अगली वीडियो देखनी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में हम आपको एएलपी की साइको का सिलेबस और टाइपिंग टेस्ट किस आधार पे होगा, किस फार्मूले के आधार पे होगा, कौन सी कंपनी आपका सीनियर क्लर्क का टाइपिंग टेस्ट ले रही है, इस बारे में हम आपको बताएंगे दोस्तों। तो दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, टाटा, ओके। मिलते हैं आपसे फिर से एक बार अगली वीडियो में। जय हिंद।